मैं सलीम साहब से जब पहली बार मिला था तो सलमान वॉज नॉट इवन वन ईयर ओल्ड, और ये जो अभी इतने हैंडसम लग रहे हैं ये कोई अभी की बात नहीं है, बचपन से ही खूबसूरत थे। टुडे ही इज द ही मैन, ही इज द डैशिंग हीरो। ये इंतहाए शाय, बहुत ही कम बोलने वाला, बहुत चुपचाप रहने वाला बच्चा था, जो बदमाश बच्चा था वो वहाँ बैठा हुआ है। वी हैव नो चॉइस बिकॉज दिस एंग्री यंग मैन, आई थिंक माई फादर इज द एंग्री वन। जब से कुछ समझ में आया तो सलीम जावेद ही समझ में आए, बाकी के कोई नहीं समझ में आया। Sons never listen to their fathers, so please don't listen to me. जिन्होंने इनको ये बोला है वो उनका दिमाग खराब है। मेरे पास माँ है, वो भी दो। You know, I think all of us who grew up in the 80s and were children of the product of films that were made in the 70s, we all carry the legacy of Salim Javed within us. It's not about just being a part of their family. It really is, as audiences, as viewers, the impact and influence of their film on all creative minds was just, it's undeniable. You know, so it has influenced my work. When I write scenes, I mean, it's not about emulating or copying consciously, but there is a certain darja, for the lack of another word, you know, that was given to the parts that they had written. And every character contributed in some way, had a personality, had a way of speaking, had a moment in the film. And I think that is subconsciously kind of come into the kind of writing that we do. The piece of advice that my dad gave me, he said, we come from a long tradition where sons never listen to their fathers. So please don't listen to me. Go ahead, go ahead and do whatever you want. So I tried my best to follow his advice. Thank you so much for not listening. We have no choice because this angry young man, I think my father is the angrier one. So we still listen to whatever he says. I think Zoya started this. Yeah. And Zoya and Farhan came to me, to all of us, and I thought that was the best thing that could ever happen. Fantastic. And I believe that they were the highest paid writers then. They're not leaving that position only. Even now. Look at this. Aur ye to acha, they didn't pursue acting. They didn't write for themselves. Nahi to look at them. So handsome. आजकल भी ऐसे दो हीरो नहीं मिलेंगे आपको। क्या बात है, बिल्कुल, बिल्कुल। है ना? और मेरा ये है कि उससे बहुत से लोगों को बहुत तकलीफ होगी, इसलिए कि हम में तो थोड़ी बहुत अकल थी, बाकी बहुत बेवकूफ थे। Ultimately the result, but you see, it was not planned, it was not organized, it was not on a very conscious level decided that we'll do that. It just happened. Incidentally, the first job I got in film industry was with Mr. Kamal Nari for 50 rupees. Then I jumped to 100 rupees in Mr. S.M. Sagar's film, where I was an assistant director. Beside that, I was writing dialogue also, because no other writer was willing to write the dialogue of Sarhadi Lutera. तो हम लोग झोपड़पट्टी में भी गए थे माहिम की सागर साहब के साथ, वहाँ एक राइटर था, उसने भी रिफ्यूज़ कर दिया। फिर मुझे उन्होंने कहा अच्छा चलो तुम लिखो, तो मतलब चॉइस का मामला नहीं था, मगर वो मेरी ज़िंदगी की शायद सबसे अहम फिल्म है सरहद लुटेरा, बिकॉज दैट इज़ वेयर आई मेट सलीम साहब। सलीम साहब उस पिक्चर में रोमांटिक लीड कर रहे थे और मैं डायलॉग लिखता था, और मुझे इतना परेशान करते थे वो डायरेक्टर साहब और प्रोड्यूसर साहब कि मैंने तय कर लिया था इसके बाद मैं नहीं लिखूँगा। मगर मुझे कॉन्स्टेंटली जो हिम्मत दी और अप्रिसिएशन दिया वो सलीम साहब ने, कि आप अगर इस पिक्चर में ऐसे डायलॉग लिख सकते हैं तो आप सोचिए कोई ठीक पिक्चर होगी तो आप क्या करेंगे, आप राइटर बनिए। तो ये खैर बात ख़त्म हो गई। उसके बाद इत्तेफाक है कि मैं बांद्रा आ गया एक दोस्त के यहाँ, और उसके साथ रहता, किराया वो देता था, मैं रहता था, तो सलीम साहब का घर पास में था, तो सलीम साहब के घर जाने लगा सारी मोहब्बत के साथ। एक ये था कि एक उसका खाना पक्का हो गया था, तो फिर हम लोग बैठते थे, कहानियाँ वानियाँ सोचते थे। एक दिन हम बैठे थे कि वही सागर साहब जिन्होंने सरहद लुटेरा बनाई थी, जिन्होंने हमें इंट्रोड्यूस कराया, वो आ गए और उन्होंने कहा भाई एक शॉर्ट स्टोरी है और तुम दोनों जो है वो
उसका अगर स्क्रीन प्ले बना दो तो हमने कहा ठीक है कितने पैसे देंगे आप, तो उन्होंने कहा 5,000। तो आइए मेरा तो एक हार्ट बीट मिस हो गया, तो हमने कहा ठीक है। तो हमने 14-15 दिन में वो स्क्रीन प्ले बना के उन्हें दे दिया। ये गोस्ट राइटिंग थी, हमारा नाम नहीं था पिक्चर में, लेकिन वहाँ एक सुधीर वाही थे जो अभी भी शायद आपके टच में है। तो सुधीर वाही जो है उन्होंने खुद को तो मालूम था कि हमारा काम है, तो उसने कहा सिप्पी फिल्म चले जाओ। तो हमने सोचा सिप्पी फिल्म इतनी बड़ी हो हमें कहाँ काम दें, लेकिन एक दिन दोपहर में कुछ करने को नहीं था तो मैं चले ही गया। तो वहाँ बात बात की तो उन्होंने कहा अच्छा आप दोनों आ जाइए। मैंने कहा हम लोग तो साथ काम कर रहे थे, अभी ख़त्म किया हमने स्क्रिप्ट, तो आप दोनों आ जाइए। तो फिर हम दोनों गए और फिर हमें वहाँ काम मिल गया। तो वहाँ राजेश खन्ना से मुलाकात हो गई। राजेश खन्ना ने हमें कहा कि तुम हाथी मेरे साथ एक स्क्रीन प्ले लिख दो। तो कोई ऐसा दिन नहीं था, कोई ऐसा टाइम नहीं था जब हम दोनों ने बैठ के तय किया कि अब हमें पार्टनर हो जाना चाहिए। इट जस्ट ग्रू, इट हैपेंड लाइक दैट। और फिर तो आपको पता ही है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, रेस्ट ऑफ द हिस्ट्री। आई हैव लाइक्ड ऑल द फिल्म्स, बट फॉर मी दीवार, जंजीर, डॉन, शोले, अब कितने कितने नाम ले कि जब जब हम लाइक वी प्रोड्यूस अ फिल्म, आई एम श्योर इवन फरहान एंड ज़ोया मस्ट बी रिविजिटिंग ऑल देयर फिल्म्स। जब से कुछ समझ में आया तो सलीम जावेद ही समझ में आए, बाकी के कोई नहीं समझ में आया। दिस ब्रैड थिंग इज टू पीपल राइटिंग गिविंग हिट आफ्टर हिट, हिट आफ्टर हिट, हिट आफ्टर हिट, एंड नाउ दे हैव टू रिफ्यूज अ लॉट ऑफ प्रोड्यूसर्स, अ लॉट ऑफ एक्टर्स। तो वो वहाँ से आता है कि ये लोग अपने आप को समझते क्या, इनका दिमाग ख़राब हो गया है। दिमाग इनका नहीं ख़राब हो गया था, दिमाग इनका चल ही रहा था और बहुत अच्छे तरीके से चल रहा था, क्योंकि ये हिट पे हिट दिए जा रहे थे और जिनके साथ ये काम नहीं कर पाए फॉर डेट्स और प्लॉट पसंद नहीं आया, फॉर व्हाटएवर, शक्ल पसंद नहीं आई, जो भी है कैरेक्टर पसंद नहीं आया, वो उन्होंने इनको टैग कर दिया कि इनका दिमाग ख़राब था, लेकिन एक्चुअली इनका नहीं था। जिन्होंने इनको ये बोला है वो उनका दिमाग खराब है। हमारे बच्चों ने, सब बच्चों ने बड़ी अच्छी अच्छी बातें हमारे में कही, लेकिन सच ये है कि तो बहुत छोटे थे, नहीं क्या कितना याद है कितना नहीं। हम तो बड़े थे, हमें याद है ज़्यादा इन बच्चों के बारे में। मैं सलीम साहब से जब पहली बार मिला था तो सलमान वॉज नॉट इवन 1 ईयर ओल्ड, 65, ही वॉज नॉट 1 ईयर ओल्ड। और ये जो अभी इतने हैंडसम लग रहे हैं ये कोई अभी की बात नहीं है, बचपन से ही खूबसूरत थे। तो ही वॉज अ एक्सेप्शनली गुड लुकिंग चाइल्ड। और एक ब्लैक एंड वाइट तस्वीर आपके लिविंग रूम में हुआ करती थी, छोटी सी फ्रेम में, सलमान की पता नहीं अब है हो गई कहाँ है। फिर ये सब तो बाकी बच्चे तो मेरे सामने पैदा हुए हैं। अच्छा कमाल क्या है कि सलमान टुडे ही इज द ही मैन, ही इज द डैशिंग हीरो, ये इंतहाई शाय, बहुत ही कम बोलने वाला, बहुत चुपचाप रहने वाला बच्चा था, जो बदमाश बच्चा था वो वहाँ बैठा हुआ है। ये ही वॉज अ रेगुलर सेड्यूसर। सलीम साहब के घर में जो भी आता था कि ये तुम्हें पता नहीं है तुमने क्या क्या किया 6 बरस के बाद। ये जो भी इनका सलीम साहब का दोस्त होता था ये उससे एक स्पेशल रिलेशन बना लेते थे। ये बेचारा चुप बैठा रहता था और ये जो है उससे मिलके घुल मिलके लोगों को लगता था भाई बहुत कमाल का बच्चा है, है? और एक बहुत छुटपन में इसकी एक अजीब आदत थी, इसके बाल कभी बिखरे नहीं मिल सकते थे, ये कंघी करता था। एक 6 साल का बच्चा अपनी कंघी कर रहा है, ऐसा मैंने देखा नहीं। तो सेल्फ लव इनका बहुत कमाल का था। I'm going to go with what Reema said, which is Gabbar's dialogue, जो डर गया समझो मर गया। मर गया। बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया। प्राण। My favorite dialogue, I've actually made a film. I love that film so much. Don को पकड़ना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। Was my favorite dialogue. But I think to just paraphrase one line that they've used in a film, and that question came up earlier also. Lunch कब है? Lunch कब है? Lunch. Lunch कब है? Well, lunch will happen. Minus. मुझे भी पूछना है। Yes, sir. Sorry. Minus. मेरे पास माँ है, वो भी दो। Radio City. Radio City. Radio.
सिटी, रग रग में दौड़े सिटी।